दोस्तों ऊपर से 3 कार को नीचे फेंका जाएगा तो कौन सी कार बचेगी। फिर उसके बाद 5 कारों के साथ एक बस को फेंका जाएगा तो कौन सी चीज बचेगी। और फिर उसके बाद 5 कार 5 बसों को ऊपर से फेंकते हैं, देखते हैं कौन सी बस बचती है। दोस्तों चलिए देखते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अपनी माँ से प्यार करते हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। दोस्तों उसके बाद 30 बसों को एक साथ ऊपर से नीचे गिराया गया, देखते हैं कितनी बसें बचती हैं। दोस्तों ओ माय गॉड, कोई सी बस नहीं बची, सारी क्रैश हो गई।